तुझे 2 रुपए चोरी करने के आरोप में गिरफ्तार किया जाता है। मैंने चोरी नहीं करी, और अगर करी भी होती तो तुझे क्या? अब देखता हूँ तुझे कौन बचाने आएगा। अगर मेरा भाई आ गया तो तुम सब नहीं बचोगे। हे इंस्पेक्टर, तूने मेरे भाई को गिरफ्तार किया। मैं तुझे इसी वक्त सस्पेंड करता हूं।